So guys, till the time rest of the people are joining in, what is the plan that we are going to revise PowerPoint concepts quickly? Okay, good with this, guys. I think there were network issues, so everyone was not very, very clear about it, and you could not do it because you had the wrong version, or probably you were not getting the options here in the tool, right, guys? Everyone? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. So we will quickly, in 15-20 minutes, we will quickly revise PowerPoint and then we are going to move to Word. Okay. Now, can you see my screen? Please confirm it to me. No, ma'am. Can't Yes, ma'am. you? You can see my screen? Yes, ma'am. Okay. Yes, Now, ma'am. in PowerPoint, we talked about two kind of tools, AI tools. Some of the AI tools are internal tools, which are called PowerPoint's own AI tools because these are internal. And another section, what we discussed was external AI tools in Power BI. So in internal, what all we discussed this designer, right? You remember we discussed Yes, ma'am. designer. What was designer? In the home tab, you will get this designer option. Now, are you getting this, guys? Yeah. Can you see this designer option in your home tab now? Everyone, just check. Yes, ma'am. Yeah. When Yes. you click on this, it is going to suggest you the designs on PPT slides. So, how it is suggesting you the designs? On the basis of the content. Like, for example, you are talking about PowerPoint or AI, or for example, you are talking about Power BI, Excel, then it is going to give you the relevant theme, colors, and relevant images if it is giving you images. If you are not liking these designs, you can go a bit down and you can click on see more design ideas and it is going to suggest you more designs. Understood how designer works? So this feature does not work without internet. So you need to make sure that you are connected to internet because this is a kind of browser you have. Understood, guys, what is designer? Yeah? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Can you do this if you want to do this quickly? Mayank, can you please go on mute? I think your mic is making noise. Everyone, just practice designer, then we proceed. Everyone done? Yes, ma'am. Okay. Next Yes. option is when you go to Slideshot tab, here we have Rehearse with Coach. What is it? When you click on this, Rehearse with Coach, it is going to maximize the PPT, number one, and you will get this pop-up here on the right bottom. See live feedback as you rehearse. So basically, you can rehearse your PPT. Like, for example, your presentation skills are weak. And before you are giving your presentation in front of the whole audience, you want to practice it at home. So you can use this tool when you say start rehearsing. So whatever you are saying, whatever you are presenting, the number of slides and all that, it is actually generating a feedback for your presentation skills. Understood? So basically, it is behaving like a coach. It is actually analyzing your presentation skills and then will give you the feedback. Like, for example, I have explained this slide. And after explaining this, I move to next slide where I'm talking about external AI tools like OpenAI Playground, ChatGPT, ClassPoint, Canva, GraphMaker. And once I'm done with my presentation, I can click on this icon which says pause session. And when you are exiting the PPT, it is generating the feedback of your rehearsal.
Now, did you notice what kind of feedback it has? What all are the parameters it is covering? So it is giving you the summary. So it says, good job. Keep the hard work. Total time spent 37 seconds. Two slides I have rehearsed. Fillers. What are fillers? Anyone is having any idea what are fillers? क्या होते हैं fillers? The words which we use to fill the sentence. Correct. Like जो लोग अटकते हैं ना actually ऐसे इस तरीके के word use करना उनको fillers कहते हैं. So it is saying you did not say too many filler words in your speech, so it was good. Repetitive language, your variety of word choice will keep you your audience engaged. तो बहुत सारे words हमें repeat नहीं करने चाहिए. कुछ लोगों को आदत होती है कई बार एक word बार बार बोलने की. Actually बहुत लोग करते हैं, आदत होती है वो, तो वो एक bad point माना जाता है, right? Inclusiveness, your use of inclusive language was excellent. Then it is telling you how was your pace. So my pace was 137 words per minute, right? तो पेस जो स्टार्टिंग में थी वो बहुत हाई थी, फिर वो ऐसे zigzag हो गई, तो पेस थोड़ा गड़बड़ कर रहा था. मतलब शुरू मैंने किया एकदम तेज, फिर वो नीचे चला गया. सो दिस इज नॉट गुड, राइट? पिच की अगर आप बात करो यहाँ पे, लो पिच वेरिएशन विल मेक योर ऑडियंस लूज इंटरेस्ट. जैसे कुछ लोग ठंडे तरीके से प्रेजेंटेशन देते हैं ना, बिल्कुल धीरे धीरे आवाज में बोल रहे हैं, काइंड ऑफ विस्पर कर रहे हैं, तो वो अच्छी चीज नहीं मानी जाती है, राइट? Originality, you avoided reading the slide. तो originality का मतलब होता है जैसे जो लोग PPT की slide बस पढ़ देते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं बोल रहे, तो ये point वहाँ आता है. तो मैं read नहीं कर रही थी slide को, तो वो चीज़ अच्छी है. तो जो जो गड़बड़ है वो इसने बताया कि pace गड़बड़ है, pitch गड़बड़ है, बाकी सब ये ठीक है. तो इस तरीके से आपको feedback लगा. तो काफ़ी सारे parameters पे इसने आपको judge किया है. तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 parameters पे आपको judge कर रहा है. तो जिनका प्रेजेंटेशन स्किल्स वीक है वो रिहर्स विद कोच करके अपना पीपीटी स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं. अंडरस्टूड व्हाट इज रिहर्स विद कोच एवरीवन? यस, क्लियर है सबको? यस मैम. ओके, फिर जो थर्ड चीज हमने डिस्कस की थी वो थी हमारी सबटाइटल्स. जैसे मान लो मैं यहाँ पे प्रेजेंटेशन दे रही हूँ, ठीक है, हिंदी में फॉर एग्जाम्पल फॉर इंडियन ऑडियंस, और वहां पे यूएस में भी कोई मेरी ये प्रेजेंटेशन देख रहा है, बट उसको तो हिंदी समझ में आएगी नहीं, राइट? तो हम ये यहाँ पे स्लाइड शो में ही ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऑलवेज यूज सबटाइटल्स. एवरीवन जस्ट चेक इफ यू आर एबल टू सी दिस इन योर लैपटॉप और नॉट. इन ए स्लाइड शो यू हैव ऑलवेज यूज सबटाइटल्स टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड. एवरीवन जस्ट चेक दिस. दिख रहा है गाइस? तो आपको इसको ऑन करना है और उसके बाद में आपको यहाँ सबटाइटल सेटिंग्स पे जाके लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है कि आपको किस लैंग्वेज में सबटाइटल्स दिखाने हैं. फॉर एग्जांपल मैं हिंदी लेती, इंग्लिश लेती हूँ यहाँ पे, और अब जब मैं ये पीपीटी दूंगी यहाँ से और जब भी मैं बोलूंगी, मैं हिंदी में बोल रही हूँ, तो ये कन्वर्ट करके देखो इंग्लिश में लिख रहा है उसको, बट इट्स नॉट दैट इंग्लिश कि जो मैं बोल रही हूँ उसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर रहा है, राइट? तो हिंदी टू इंग्लिश ये रहता है ट्रांसलेट, करेक्ट? बट अगर आप डेनिश सेलेक्ट करते हो तो ऑफ कोर्स वो उसमें कन्वर्ट करेगा. तो आप सबटाइटल्स के थ्रू मल्टीपल लोकेशंस पे प्रेजेंटेशन को कंट्रोल कर सकते हो. अंडरस्टूड व्हाट आर सबटाइटल्स गाइस? अंडरस्टूड गाइस? एवरीवन टेल मी. यस मैम. यस मैम. राइट. अच्छा, अगर मैं आपको बोलती हूँ कि आप मुझे एक पीपीटी रिकॉर्ड करके दे दो, कैसे रिकॉर्ड करोगे आप? Zoom खोलोगे लैपटॉप पे, अकेले मीटिंग में बैठोगे और रिकॉर्ड करके दे दोगे, ऐसे ही करोगे? यस और नो बताओ, कैसे करोगे गाइस? अगर मैं आपको बोलती हूँ कि मुझे एक पीपीटी रिकॉर्ड करके दे दो, मतलब प्रेजेंटेशन देते हुए खुद को रिकॉर्ड करके दे दो, कैसे करोगे बताओ मुझे? एनी आइडियाज एनीवन? जूम पे जाओगे या टीम्स पे जाओगे, अकेले मीटिंग में बैठोगे, स्क्रीन शेयर करोगे, रिकॉर्ड करके भेज दोगे, ऐसा करोगे? क्विकली टेल मी. हाँ ना, कुछ तो बोलो. फिर शुरू हो गया इस बैच का प्रॉब्लम.
मैम देयर इज अ ऑप्शन कॉल्ड रिकॉर्ड ओवर हियर आई कैन सी. यहाँ पे ऊपर रिकॉर्ड का ऑप्शन है. इसमें क्या है, आपने जैसे ही आप रिकॉर्ड पे गए यहाँ पे रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है राइट. तो जब आप इस पे क्लिक करते हो तो आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हो राइट. और साथ साथ क्या हो रहा है, डिड यू नोटिस व्हाट इज हैपनिंग, कैमरा दिख रहा है, मतलब कैमरा भी ऑन हो गया मेरा राइट. तो आप कैमरा भी ऑन कर सकते हो करेक्ट. तो जब आप रिकॉर्ड करोगे आपका कैमरा भी ऑन हो जाएगा. एक और क्या तरीका है, ये कैमियो दिख रहा है, आपने इस कैमियो पे गए, आपने बोला दिस स्लाइड पे मेरी फोटो ऐड करो लेकिन कैमरा ऑफ है, तो एक कैमरा आपके कंट्रोल में है कि आपको विद पिक रिकॉर्ड करना है या विदाउट पिक रिकॉर्ड करना है, अंडरस्टूड. और आपको ये फोटो कहाँ कहाँ लगानी है, तो जब आप यहाँ जाते हो कैमियो में पूछता है दिस स्लाइड या ऑल स्लाइड्स, क्योंकि कुछ लोग सिर्फ इंट्रोडक्शन स्लाइड पे फोटो डालते हैं. क्लियर. तो आप पावर पॉइंट में बिना टीम और जूम के पीपीटी रिकॉर्ड कर सकते हो नंबर वन, और आपको अपना वीडियो फीड देना है कि नहीं वो भी आपके हाथ में है. दिस इज कॉल्ड रिकॉर्ड कैमियो लाइव वीडियो. गॉट द पॉइंट. So these four features are the internal AI tools we have in PowerPoint. ये सारी चीजें AI से control हो रही है. Got the point, guys? So this is what we covered in the last session. And talking about external AI tools, do you remember what was OpenAI Playground? Tell me. क्या था OpenAI Playground? For example, हमारे पास एक बहुत लंबा कोई data है. Like for example, ये tortoise और rabbit की story ले लो. ठीक है? अब आपको क्या करना है, आपको ना इसको चार लाइन में समराइज करना है. तो बहुत बार आपके पास में लंबी लंबी एनुअल रिपोर्ट्स आती हैं या कुछ भी आता है और आपको लगता है यार इतना कौन पढ़ेगा, है ना. तो आपको लगता है कोई टूल होना चाहिए जिसको यूज करके हम इसको समराइज कर लें. तो आप क्या करोगे, आप जाओ चैट जीपीटी पे. ओपन एआई प्लेग्राउंड जो है वो चैट जीपीटी का ही पार्ट है. यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखाई देगा ओपन एआई प्लेग्राउंड राइट. अब आप यहाँ पे आए, आपने यहाँ पे डाला प्लीज समराइज इट इनटू थ्री लाइंस और वो पेस्ट कर दिया और आपने किया कुछ. ठीक है, तो अभी आपको आंसर दे. देखो अब इसको पढ़ो, क्या इसने कुछ मिस किया. अ बोस्टफुल हेयर चैलेंजेस अ स्लो टॉर्टोइस टू रेस टू शो ऑफ हिज स्पीड. The hare far ahead takes a break and falls asleep, allowing the steady tortoise to overtake him. The tortoise wins, teaching the hare that overconfidence and mockery don't guarantee success. कितना nicely इसने summarize किया है, कोई point miss नहीं किया, कुछ नहीं किया, right? Yes or no? Yes or no, guys? Yes, ma'am. तो ऐसे ही ओपन ए आई प्ले ग्राउंड होता है, इसी का पार्ट है. आप उसको भी यूज कर सकते हो, आप चैट जीपीटी को भी यूज कर सकते हो. और आपको कई बार ऐसा लगता है कि फॉर एग्जाम्पल मैम ने आपको एक टॉपिक दिया है या एक चैप्टर दिया है कि इस चैप्टर की पीपीटी बना के लाओ, तो वो चैप्टर आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है. यू जस्ट कॉपी दिस राइट, पेस्ट इट हेयर, समराइज एंड अब आप क्विकली पीपीटी बना दोगे क्योंकि आपको स्टोरी जो है वो समरी फॉर्मेट में समझ आ गई. सो एनी टॉपिक पे यू कैन अप्लाई. मैंने एग्जाम्पल लिया है स्टोरी का, आप किसी पे भी अप्लाई कर सकते हो. अंडरस्टूड व्हाट इज समराइजेशन, तो आप समराइज कर सकते हो. दिस इज हेल्पफुल इन पीपीटी. हाँ टेल मी. यस अंडरस्टूड गाइस राइट. नेक्स्ट थिंग इज वी कैन क्रिएट अ पीपीटी यूजिंग चैट जीपीटी. वी कैन क्रिएट अ पीपीटी राइट. How to create it? So basically, for example, this is my requirement. क्या requirement है? Help me to create a PowerPoint presentation of 5 slides that helps the audience how YouTube is useful for brand awareness, use real facts and numbers when available, implement storytelling concept as well. ये मेरा question है, right? चलो ये मतलब कुछ और ले लेते हैं. क्या ले लेते हैं? मैं इसको बोल रही हूँ Please create a PowerPoint presentation on ChatGPT versions. ये कौन कौन से इसके versions हैं मार्केट में? Right? Features
add. Guys, please go on mute if you are talking to somebody else. Features and benefits. So please create a PowerPoint, 5 slides presentation. 3 slides. और मैंने इसको इंस्ट्रक्शन दे दिया, ठीक है? तो अब आपको ये ऐसे बना के देगा. तो इसने 3 slides बनाई. एक बनाई इंट्रोडक्शन टू चैट जीपीटी, क्या है ये, वर्जन ऑफ चैट जीपीटी कौन कौन से हैं इसके, आने दो. तो ये वर्जन बता रहा है आपको, चैट जीपीटी 3, 3.5, 4. और फीचर्स दे दिए, इमेज दे दी, बेनिफिट्स दे रहा है, जो जो मैंने एग्जैक्टली कहा था. और इसने 3 slides की प्रेजेंटेशन बना दी. करेक्ट एवरीवन? या अब आपको लग रहा है कि इसने कंटेंट बहुत ज्यादा बना दिया. अगर आप इतना कंटेंट एक स्लाइड पे डालोगे तो वो पीपीटी बहुत भरा भरा लगेगा, राइट? तो हम इसको लिखते हैं, प्लीज मेक इट शॉर्टर और टू द पॉइंट. तो वो क्या करेगा, वो इसको छोटा करेगा. अभी गाइस, जिसका भी कुछ ऑन है, जो बातें कर रहे हैं, पीछे कुछ वीडियो चल रहा है, प्लीज गो ऑन म्यूट. Can you see my screen, everyone? And can you see what is happening here? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Right? तो उसने छोटा कर दिया पीपीटी को, और यहाँ पे वो ऑप्शन दे रहा है उसको डाउनलोड करने का. अगर हम इसको डाउनलोड करते हैं, ओपन करते हैं इसको, क्या बन के आया है, आप उसको इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो. बन गया पीपीटी, राइट? बट ये ठीक से नहीं आ रहा है, करेक्ट? तो क्या तरीका होता है, जब आपका ये पीपीटी यहाँ बन गया, स्लाइड आ गई आपकी, ये सारी की सारी, तो आप यहाँ लिखोगे, अच्छा ये पोस्ट ही नहीं हुआ है, प्लीज मेक इट शॉर्टर, आने दो, छोटी करने दो इसको. आप लोग चैट जीपीटी यूज कर रहे हो अपने कॉलेज के काम में? एवरीवन? यस मैम. यस मैम. पीपीटी बनाते हो? यस यस. ओके, तो इसने इसको कंसाइज कर दिया है. ओके, नाउ व्हाट वी वांट टू डू, ये तो बहुत ज्यादा ही कंसाइज कर दिया है, राइट? तो मैं इसको बोलूंगी, प्लीज जनरेट अ बीबीए कोड फॉर द फर्स्ट प्रेजेंटेशन. मतलब मैं कह रही हूँ ऊपर वाली का जनरेट कर दो, क्योंकि उसने बहुत छोटी कर दी है, राइट? तो ये इसने बनाया, बीबीए कोड लिख के दे रहा है मेरे को. स्लाइड वन करने दो, स्लाइड टू पूरा होने दो, फिर मैं आपको बताऊंगी कि वीबीए कोड हम कैसे यूज करते हैं. ठीक है, अब आप क्या करोगे, इस कोड को आपने यहां से कॉपी किया, आप पीपीटी में जाओगे, आपको डेवलपर दिखाई दे रहा है अपने पीपीटी में, एवरीवन जस्ट चेक, कैन यू सी डेवलपर ऑप्शन एट द टॉप? यस मैम. या इन द डेवलपर क्लिक ऑन विजुअल बेसिक, इंसर्ट मॉड्यूल, और आप इसको यहाँ कर दो पेस्ट, और इसको पूरा सेलेक्ट करके आप रन पे क्लिक करोगे तो ये पीपीटी क्रिएट हो गया. दिख रहा है? तो इस तरीके से आप पीपीटी बना सकते हो. अब क्योंकि इसमें कोई फॉर्मेटिंग नहीं है, तो क्विकली आप डिजाइनर यूज करके इसको डिजाइन कर सकते हो, और आपकी पीपीटी बहुत ही क्विकली तैयार हो जाएगी. देखो, तो आपको अगर सारे टूल्स आप साथ में यूज करते हो, देखो कितने सुंदर सुंदर डिजाइन आपके पास में अवेलेबल, राइट? तो आपको लगता है आधे घंटे से ज्यादा लगेगा? देखो, ये अगर आप बनाने बैठो खुद इमेज डाल के, तो क्या पॉसिबल है इस तरीके से डिजाइन करना? देखो, टेल मी, इट हैज टेकन द रिलेवेंट पिक्स. हेलो, एक्सक्यूज मी मैम. या मैम, अगर हम ऑनलाइन माइक्रोसॉफ्ट 365 यूज कर रहे हैं, तो ये डेवलपर वाला ऑप्शन नहीं आएगा? आएगा, आप फाइल पे जाओ. हाँ जी मैम. ठीक है, उसके बाद आप ऑप्शंस पे जाओ. ऑप्शंस.
कस्टमाइज रिबन पे जाओ, मैम एक्चुअली मेरे को इसमें थोड़ा मिल नहीं रहा है, फाइल में जाओ आप ऊपर टॉप में, फाइल ऑप्शंस, ये तो सिंपल है, यहाँ पे ऑप्शंस दिखाई दे रहा होगा आपको मैम, वो वेब वाले में ये नहीं दिखता ऑप्शन वाला कुछ, वेब में नहीं दिख रहा, कौन सा वेब वाला मैडम 365 वेब में करते हैं तो डेस्कटॉप वाला नहीं है वेब में, आप वेब वाला यूज कर रहे हो? हाँ जी मैम। अच्छा एक बार स्क्रीन शेयर करोगे? नहीं वेब वाला क्यों यूज कर रहे हो आप, सभी लोग वेब वाला यूज कर रहे हो? यस मैम, यस मैम। अच्छा इसमें क्या होता है, देखो फाइल में जाके जब आप ऑप्शन में जाते हो और कस्टमाइज रिबन का ऑप्शन आता है, तो ये राइट हैंड साइड में ना यहाँ पे आपका जो डेवलपर होगा ये टिक नहीं होगा, इसलिए नहीं आ रहा है, गॉट इट? ये सब में होता है डेवलपर वाला, इसका वर्जन से कोई लेना देना नहीं है, तो जब आप डेस्कटॉप वर्जन पे करोगे तो ये डेवलपर वाला टिक कर लेना। वेब वाले में कोई भी जना एक बार स्क्रीन शेयर करके दिखाना मुझे कैसे आ रहा है, कौन करेगा स्क्रीन शेयर, क्विकली बताओ। हाँ जी मैम आ गया, वो वेब वाले नहीं मतलब जो मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट है उसमें ही आ गया डेवलपर ये। आ गया? हाँ ठीक है, ठीक है समझ आया आपको पीपीटी कैसे बनेगी। देखो ये पीपीटी हमारी मतलब सेशन शुरू की हमें भी 20 मिनट हुए हैं, है ना मैम। एक्चुअली मेरे पास 2010 वर्जन है पावरपॉइंट का, वो वर्क करेगा या फिर 2010 में तो ये फीचर्स ही नहीं थे तो आपका काम नहीं करेगा ये? नहीं है, डेवलपर ऑप्शन है, डेवलपर तो है, एआई नहीं है, मैं ये बोल रही हूँ। हाँ एआई तो बाद में आया ना। यस मैम, तो आपके में काम नहीं करेगा भी है, बट उसमें भी काम नहीं करेगा, ये सिर्फ 365 में काम करेगा या फिर 2022 और 23 वाले वर्जन में। ओके मैडम, और डिजाइनर वाला ऑप्शन भी नहीं आ रहा है। कौन से फीचर, कौन से वर्जन में? 2021 21 में नहीं आएगा तो कैसे लाए मैडम उसको? 365 आप डाउनलोड करो, देखो एक महीने का फ्री है आपको पता है ना। हाँ मैम, आपको पता है ये जैसे आप यहाँ जाते हो माइक्रोसॉफ्ट की साइट पे तो आप एमएस ऑफिस एक महीने के लिए फ्री यूज कर सकते हो, देखो ये यहाँ से आप वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट फ्री यूज कर सकते हो। तो ये साइन अप आप कर लो, ठीक है। और यह एक और तरीका है, आपका एनबीएस का ईमेल आईडी है राइट, तो आप जाओ office.com पे, everyone just go to office.com और लॉगिन करो अपने एनबीएस वाले ईमेल आईडी से करो। जब आप लॉगिन करोगे आपको ये स्क्रीन दिखाई देगा, एवरीवन डू दिस। यस मैम, सब लोग कर लो, पहले मुझे बताओ जब हो जाए सबका। डन मैम, डन, ये स्क्रीन आया, ये स्क्रीन आया, ठीक है। आपको एक क्रिएट दिखाई दे रहा है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में होम के नीचे, यस मैम, ठीक है। क्रिएट पे क्लिक करो, ये आपको पूछेगा क्या क्रिएट करना है, प्रेजेंटेशन बनानी है, वर्कबुक बनानी है, डॉक्यूमेंट बनाना है, आपने कहा प्रेजेंटेशन बनानी है। तो जब आप इसमें पावर पॉइंट खोलते हो आपको यहाँ पे डिजाइनर दिखाई देगा, ये रहा, ये दिख रहा है, ये ब्लू आ रहा है, अभी लोड कर रहे हैं, तो यहाँ से भी आप यूज कर सकते हो अगर आपके वर्जन में डिजाइनर नहीं आ रहा है। देखो ये डिजाइनर आना है ना यहाँ पे, एक मिनट ये लोड हो रहा है, देखो दिख गया, यस मैम। आप यहाँ पे भी बना सकते हो प्रेजेंटेशन अगर आपके पास में 365 नहीं है। जो अभी एक बच्चा बोल रहा था ना मेरे पास 2010 है, कौन है वो? यस मैम, आप यहाँ से यूज कर सकते हो। ओके ठीक है, तो आप office.com पे जाके अपना लॉगिन करो एनबीएस के ईमेल आईडी से, एनबीएस का ईमेल आईडी तो आपके पास सबके पास है, एंड देन यू कैन यूज इट फ्रॉम हियर। अभी जो मैं आपको वर्ड कराऊंगी ठीक है, वो भी जिनके पास में वर्ड अपडेटेड नहीं है यहाँ से कर सकते हैं मैम। एक्चुअली हम इसी से कर रही हूँ, पर इसमें डिजाइनर तो ऑप्शन आ रहा है बट वो डेवलपर वाला ऑप्शन इसमें नहीं आ रहा है, फिर
हाँ इसमें डेवलपर वाला ऑप्शन इसलिए, देखो यहाँ पे ना रिबन नहीं होता इसमें, बिकॉज ये ऑनलाइन है ना, इसलिए नहीं आ रहा है आपका, तो इसलिए नहीं ओके बनेगा वो, लेकिन आप बाकी चीजें यहाँ से कर सकते हो. हाँ जी हाँ जी एवरीवन क्लियर अबाउट दिस? आगे बढ़े बढ़े यस आगे. मैम ओके क्लास यस मैम पॉइंट याद है, मैंने क्लास पॉइंट बताया था लास्ट सेशन में, याद है क्लास यस पॉइंट मैम क्या यस था मैम क्या वीप था? देने के लिए मतलब एक प्लेटफॉर्म है हाँ वहां से रिपीट करना है या समझ आ गया था? आ गया था मैम। मैम हमारे में मतलब हुआ नहीं था ये. क्लास पॉइंट डाउनलोड करो. देखो आप जाओ यहाँ पे गूगल पे लिखो डाउनलोड क्लास पॉइंट, बस सीधा यही लिखना है आपको. लिखो इसको, एवरीवन जस्ट फॉलो द स्टेप्स. आप डाउनलोड क्लास पॉइंट लिखोगे, आपको ये पहला लिंक आएगा classpoint.io, इसकी साइट है, और यहाँ पे ऑप्शन आ रहा होगा डाउनलोड फॉर विंडोज, दिखाई दे रहा है करेक्ट? यस मैम डाउनलोड करो इसको, एक exe फाइल आपके लैपटॉप में डाउनलोड हो जाएगी. सब लोग डाउनलोड करो जिनका नहीं हुआ था. हो गया डाउनलोड मैडम। हो गया एवरीवन, नो मैम। उसको रन कर जी मैम। लो, रन नो करो उसको. मैम। डाउनलोड हुआ गाइस, यस मैम। ठीक है. एक exe फाइल आ गई होगी आपके डाउनलोड फोल्डर में, उस पर डबल क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर लो. जब आप उसको इंस्टॉल करोगे तो आपके पावर पॉइंट में यहाँ पे दिखने लगेगा ऊपर हेल्प के बराबर में इनकॉय क्लास पॉइंट, ये दिख रहा है? गाइज ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऊपर, रिस्पॉन्स करो भाग्य. मैम मेरा अभी भी डाउनलोड हो रहा है। ओके लेट मी नो वंस डन. हो गया मैडम। सबका होने दो, हो गया. उसके बाद इंस्टॉल किया तो ये दिख रहा है यहाँ पे पावर पॉइंट में ऊपर. यस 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 जिन जिन का इंस्टॉल हो गया है आप लोगों को क्या चेक करना है कि हेल्प के बराबर में ये यहाँ पे पावर पॉइंट में दिखाई देना चाहिए.
ठीक है, एवरीवन गुड अबाउट इट? समझ आया? यस मैम। राइट, अब बताओ किस किस का रह गया, आगे बढ़े, आगे बढ़े बच्चों। यस मैम। यस मैम। ओके, जब आप इस पे क्लिक करोगे आपको ये सेक्शन दिखाई देगा, तो इसका फ्री वर्जन भी होता है, इसका प्रो भी होता है। तो ये जो ये प्रो वाले हैं ये आप यूज नहीं कर सकते, बिकॉज हम फ्री वाला यूज कर रहे हैं। आप क्या क्या कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक नया स्लाइड लिया ब्लैंक, मैं कह रही हूँ मल्टीपल चॉइस, मैंने मल्टीपल चॉइस पे क्लिक किया, यहाँ पे एक बटन बन गया अपने आप, राइट बन गया बटन। यहाँ पे मैं क्वेश्चन डाल रही हूँ, हु वन क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023, और यहाँ पे मैंने दिए तीन ऑप्शंस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंडिया। ठीक है, और यहाँ पे राइट हैंड साइड में मुझे बताना है कि नंबर ऑफ ऑप्शंस कितने हैं, तीन। आंसर क्या है, ऑस्ट्रेलिया। अलाउ मल्टीपल चॉइसेस, मतलब क्या एक क्वेश्चन के ज्यादा आंसर है, एक से ज्यादा नहीं, तो मैं इसको टिक नहीं कर रही हूँ। नीचे आओ, ये यहाँ पे ऑप्शंस हैं कि कैसे करना है, मतलब क्या आपको ये क्विज एक पर्टिकुलर टाइम के बाद बंद कराना है, मुझे कुछ नहीं कराना है। ठीक है, ये मेरा बन गया सिंपल। अब आप ये बनाने के बाद आप जाओ classpoint.app पे, ये खोलोगे आप, यहाँ पे क्या आ रहा होता है, यहाँ पे आपको क्लास कोड डालना है और आप वोटिंग कर सकते हो। तो जब मैं अपनी ये वाली स्लाइड रन करूंगी, अभी आप लोग सब classpoint.app पे जाओ, ये खोलो, एवरीवन ओपन दिस। खुला सबका? यस मैम। राइट, तो जो मेरी स्लाइड पे क्लास कोड आएगा, आपको यहाँ पे क्लास कोड डालना है और यहाँ पे आपके लिए वोटिंग खुल जाएगी, आपको वोट करना है। तो जब मैं इसको मैक्सिमाइज कर रही हूँ स्लाइड को, और मैं इस बटन पे क्लिक कर रही हूँ, ये तो ये क्विज लॉन्च हो गया वहां पे। अब जाओ, ये मेरा क्लास कोड है, जाओ वहां पे 71078 और वोट करो, आंसर करो क्वेश्चन को। जब आप आंसर करोगे मुझे यहाँ पे रिस्पॉन्सेज दिखने शुरू हो जाएंगे, किसी ने भी नहीं किया है अभी, देखो एक ने किया है, मेरी स्क्रीन पे ये वन दिख रहा है, टू थ्री दिखाई दे रहा है गाइस, और ये यहाँ पे ऐसे चार्ट बन जाएगा कि कितने लोगों ने करा, क्या किया। अंडरस्टूड? यस मैम। तो आप प्रेजेंटेशन के टाइम पे ऑनलाइन फीडबैक ले सकते हो, वोटिंग करा सकते हो, कुछ भी करा सकते हो। अंडरस्टूड व्हाट दिस फंक्शनैलिटी इज ऑल अबाउट? यस मैम। ये लाइव स्टेटस दिख रहा है, और जब मैं क्लोज सबमिशन करूंगी ये क्लोज हो जाएगा, और अगर मैं रीस्टार्ट करना चाहती हूँ इसको, मतलब वापस से वोटिंग करानी है, आप ये कर सकते हो, शो करेक्ट आंसर करोगे तो ये करेक्ट आंसर भी दिखाएगा आपको। तो इस तरीके से आप क्लास पॉइंट में क्या कर सकते हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बना सकते हो, शॉर्ट आंसर बना सकते हो, इमेज अपलोड करवा सकते हो बच्चों से, तो ये ऑप्शंस रहते हैं। मोस्टली ये यहाँ पे पोलिंग के लिए काम आता है। अंडरस्टूड गाइस? तो फ्री वर्जन में आप इतना तो कर ही सकते हो। अंडरस्टूड व्हाट क्लास पॉइंट इज ऑल अबाउट? ठीक है, एक होता है हमारे पास में कस्टमाइज इमेजेस बनाना, तो कैनवा मैं कवर नहीं कर रही हूँ बिकॉज थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होगा। एक होता है ग्राफ बनाना, राइट, फॉर एग्जाम्पल आपको अपने पीपीटी में कोई ग्राफ डालना है लेकिन आपको एक्सेल नहीं आता, तो आप क्या करोगे, आप ग्राफ मेकर साइट पे जाओगे यहाँ पे, राइट, और ये क्या मांगता है, वो बोलता है या तो CSV फाइल दो या गूगल शीट दो या कोई और फॉर्मेट दो, बट ये एक्सेल नहीं लेता। तो अगर मैं यहाँ ब्राउज पे क्लिक करती हूँ तो ये मुझसे मांगेगा CSV फाइल, तो आपका डेटा जो है वो CSV फॉर्म में होना चाहिए। CSV की एक्सटेंशन होती है .csv, कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज, आप इसको लेते हो, ये डेटा आ गया, राइट। अब आपने यहाँ पे लिख दिया प्लीज क्रिएट अ लाइन चार्ट फॉर ईयर वाइज सेल्स। अभी क्या है, मेरा जो फ्री वर्जन है वो खत्म हो गया है, तो आप लोग अपनी स्क्रीन पे ट्राई करो, बिकॉज मैं ट्रेनिंग में ये काफी यूज करती हूँ ना, तो ये मेरे को बोल रहा है यू हैव रीच्ड योर फ्री यूसेज लिमिट। अंडरस्टूड व्हाई इट इज नॉट वर्किंग? एक बार इनकॉग्निटो पे करके देखते हैं, क्या पता चल जाए।
अदरवाइज आप अपने लैपटॉप पे इसको ट्राई करो सब लोग कि ग्राफ कैसे बनता है. Please create a line chart showing year-wise sales. देखो अभी ये काम कर रहा है बिकॉज मैंने इनकॉग्निटो पे खोला है तो मेरे लॉग इन क्रेडेंशियल्स नहीं पकड़ रहा वो राइट. तो ये आपको एक चार्ट बना के दे देगा देखो और आप इसको कॉपी करके अपनी पीपीटी में डाल सकते हो. अंडरस्टूड हाउ इट वर्क्स. देखो सेव एज करोगे तो ये सेव हो जाएगा. तो जिनको एक्सेल नहीं आता और जिनको छोटा मोटा चार्ट बनाना है और पीपीटी में यूज करना है आप ये यूज कर सकते हो ग्राफ मेकर. गॉट इट व्हाट ग्राफ मेकर इज ऑल अबाउट. यस मैम. Yes, ma'am. समझ आया गाइस. यस मैम. राइट तो ये हमारा पीपीटी का था जो हमने लास्ट में कवर किया था और कुछ नेट की वजह से इश्यूज हो गए थे. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद व्हाट एआई वी हैव इन एमएस वर्ड. गुड टू गो विद दिस गाइस. शुड वी स्टार्ट एवरीवन. जिनके पास ऑफिस 365 नहीं है वो office.com पे जाके भी काम कर सकते हैं. सारे फीचर्स काम करेंगे. ठीक है एवरीवन. ठीक है तो जैसे पावर पॉइंट में इंटरनल एंड एक्सटर्नल दो टूल हैं सिमिलरली. हाँ सर ये जो आपने क्लास पॉइंट आयो अभी का फंक्शन बताया सो सिमिलर फंक्शन इज इन mentimeter.com सो इज इट द सेम फंक्शन. नहीं mentimeter में आप उसके जो आंसर्स होते हैं क्विज के वो दोबारा भी जाके देख सकते हो. यू डू नॉट लूज द रिजल्ट्स राइट. ओके है ना. लेकिन वो यहाँ से चले जाते हैं इस केस में. ये okay. कहीं स्टोर नहीं होते. तो mentimeter is a better application than ClassPoint. Okay, yes. Yeah, but it is an alternative to mentimeter. Got it, ma'am. Yes. Got Thank it. You. Okay. Yes. So guys, when you are using MS Word, this is MS Word, right? तो आपके पास इसमें भी इंटरनल होते हैं. इंटरनल AI होता है और एक्सटर्नल होता है. जैसे हमने पावर पॉइंट में हमने बात की तो यहाँ पे पहले मैं इंटरनल की बात करूंगी. तो यहाँ पे भी You have designer option, but क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि अभी designer option Microsoft ने 365 में से हटा दिया है. उस पर कुछ काम चल रहा है. तो मैं आपको कहाँ से सिखाऊंगी? मैं आपको सिखाऊंगी office.com से. तो everyone go there, go to create and click on document. Document create करेंगे हम. ठीक है? Everyone open this. फिर then we start. यहाँ पे आ जाओ सब लोग. Yes, ma'am. और कोई लंबा सा टेक्स्ट हम कॉपी करेंगे यहाँ से. फॉर एग्जाम्पल कुछ पिक करने दो मेरे को देन एक्सप्लेन. देखो जैसे मैंने ये उठाया और मैंने सब लोग आ गए हो यहाँ पे ऑनलाइन वाले वर्जन में. यस मैम. यस मैम. मैंने ये दो पैराग्राफ पेस्ट किए एंड एम्बिगुअस स्टोरी एंड एप्लीकेशंस. ठीक है अब मैं जाती हूँ डिजाइनर पे. तो मैंने इस डिजाइनर पे यहाँ क्लिक किया तो ये क्या कर रहा है? ये मुझे बोल रहा है फिक्स एंड रिव्यू टू फॉर्मेटिंग इश्यूज. कौन कौन से इश्यूज हैं? मैंने इस पे क्लिक किया तो ये मुझे ये हाईलाइट करके बता रहा है. बोल रहा है द पैराग्राफ वॉज फॉर्मेटेड टू गिव यू द डॉक्यूमेंट अ कोहेसिव लुक एंड फील. राइट तो मैंने इसको किया एक्सेप्ट. नेक्स्ट वाले को भी मैंने एक्सेप्ट. तो कुछ कुछ इसने चेंजेस बताए मैंने किए और ये उसके अलावा मुझे यहाँ पे ये सजेस्ट कर रहा है. दिखाई दे रहा है आपको डिफरेंट डिफरेंट. मतलब मैंने इस पे क्लिक किया तो देखो डॉक्यूमेंट फॉर्मेट हो गया. हुआ आप कुछ भी फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हो. तो ये सेम ऑप्शन है जो हमारे पास. हाँ जी मैम. क्या आप 2 मिनट वेट कर सकते हैं? थोड़ा हमारा सिस्टम स्लो वर्क कर रहा है. ठीक है आप मुझे बता देना जब आपका लॉगिन हो जाए. ठीक है. यस मैम. मैम 2 मिनट्स का टाइम दीजिए वो करने के लिए. ठीक है ओके. ठीक है ओके ओके.
डन मैम एवरीवन यस मैम डन शुरू करें वापस. देखो मैंने कुछ कंटेंट कॉपी किया एंड जब मैं डिजाइनर पे गई यहाँ पे तो वो मुझे ऑप्शन सजेस्ट कर रहा था ये वाले जिससे हम डॉक्यूमेंट को क्विकली फॉर्मेट कर सकते हैं. राइट यस और नो? ठीक है यस मैम. ठीक है लेकिन इसमें जो हमने फिक्स किया है दैट इज ओनली द फॉर्मेट. अभी इसमें ग्रामेटिकल और बहुत सारी चीजें हैं जो प्रॉब्लमेटिक है. ठीक है तो डिजाइनर का काम है डॉक्यूमेंट को डिजाइन करना. अगर आप ये डिजाइनर का नीचे वाला ओपन करते हो ये जो ये आ रहा है शो सजेशंस तो इसको मतलब एआई को जहां लगेगा कि डॉक्यूमेंट में कोई इमेज डल सकती है वो क्या करेगा वो वहां पे ना एक डायमंड साइन दिखाएगा आपको बना के जहां उसको लगेगा. तो किसी किसी को डिपेंडिंग अपॉन कि आपने क्या कंटेंट लिया है डॉक्यूमेंट में डायमंड साइन किसी को दिखाई दे रहा है पूरी क्लास में मतलब डायमंड का साइन बन जाता है जहां उसको लगता है कि हम एक इमेज दिखा सकते हैं. किसी को दिखाई दिया डायमंड का साइन? यस मैम. किसको दिखाया? किसको दिखाया बताओ? बताओ आपने क्या टाइटल दिया था डॉक्यूमेंट को जो आपको डिजाइनर डायमंड का साइन दिखाया? टाइटल बताओ मुझे. चली गई. कौन था बोलो? आवाज आ रही है मेरी? किसी को दिखा गाइस डायमंड साइन? yes, मेरी आवाज आ रही है पहले ये बताओ. यस मैम आ रही है आवाज. किसको दिखा डायमंड का साइन? मैम मुझे मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर का वो सब पूरा एक आर्टिकल काइंड ऑफ डाला था title, तो उसमें जब उनकी टाइटल बताओ जिस टाइटल के बराबर में डायमंड साइन आ रहा है टाइटल बताओ. ओके इट वाज अबाउट द प्लेस जहां पे उनका वो एक नहीं सिर्फ टाइटल बताओ हेडिंग. मैम माइन इज सेम एज यू एन एंबिगुअस स्टोरी. नहीं जिसको डायमंड दिख रहा है वो बताओ. यस मैम दिख रहा है. अच्छा स्क्रीन कौन शेयर करेगा जिसको डायमंड दिख रहा है बताओ मैं फिर वो बनाती हूँ उसको. प्रेजेंटर कोई स्क्रीन शेयर करो जिसको डायमंड दिख रहा है. कौन करेगा? यू कैन गिव इट टू मी एक्सेस आई कैन ट्राई. केविन केविन मैकवन यस. आपके में आ रहा है डायमंड साइन? केविन आपके में डायमंड साइन आ रहा है? यस मैम. ओके स्क्रीन शेयर करो. मैंने आपको प्रेजेंटर बना दिया है. कर रहे हो आप? गाइस आवाज आ रही है मेरी आप लोगों को? यस मैम. रिस्पॉन्स क्यों नहीं करते हो? केविन आपको आवाज आ रही है मेरी? स्क्रीन शेयर कर रहे हो? गाइस कोई केविन के साथ चेक करेगा कहाँ चला गया वो? केविन है ही नहीं मीटिंग में. आई थिंक ही लॉस्ट. ओके एनीवन एल्स हु वुड लाइक टू शेयर द स्क्रीन? केविन है? केविन आप सुनाई दे रहा आपको हमें? मैम मे बी वो शायद ये शेयर करने के लिए गया होगा मतलब स्क्रीन उसने चेंज की होगी ना तो शेयर कर रहा होगा. स्क्रीन शेयर करने में सेकंड लगता है. और कोई शेयर करेगा स्क्रीन जिसका डायमंड आ रहा है विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम? केविन आपको आवाज आ रही मेरी? यस मैम यस मैम. आई कैन आई एम शेयरिंग इट मैम बट आई डोंट हैव एनी थिंक. थोड़ा क्विकली करो प्लीज. मैम द प्रॉब्लम इज कि शेयर का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है यहां पे. शेयर का ऑप्शन आता है एक ऊपर की तरफ एरो होता है वही है बट डिसेबल्ड. आई डोंट नो व्हाई. हां आप उस पे जब क्लिक करते हो तो आपको स्क्रीन सेलेक्ट करनी पड़ेगी ना
स्क्रीन वाले पे क्लिक करो, जो स्क्रीन वाला लैपटॉप बना रहा है वो अपने आप फिर शेयर हो जाएगी. गॉट इट? गॉट इट मैम. करो फिर. उसमें जब आप शेयर बटन पे क्लिक करते हो, सामने स्क्रीन लिखा आ रहा है ना एक स्क्रीन के नीचे, उस स्क्रीन पे क्लिक करो, इट विल शेयर. नहीं मैम, आई डोंट नो, वो ऑप्शन ही क्लिक नहीं हो रहा है somehow, क्योंकि वो मना कर रहा है कि ओनली मीटिंग ऑर्गेनाइजर एंड प्रेजेंटेटर कैन शेयर. यू आर नॉट अलाउड. आप दूसरे लैपटॉप से आए हो क्या? करेक्ट. तो मैं उसको बनाती हूँ ना प्रेजेंटर, ऐसा बोलो. अब करके देखो, अब हो जाएगा. हाँ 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 करेक्ट मैम. हाँ, अब हो रहा है. एक ही मिनट मैम, मैंने किया. इज इट हाँ. अब अपना एमएस वर्ड खोलो, आपका टीम का स्क्रीन दिखाई दे रहा है मेरे को. हाँ, एक मिनट. जहाँ पे वो डायमंड आया, दिस इज द डायमंड. हाँ, क्लिक करो डायमंड पे. तो जब डायमंड आता है, उस डायमंड पे क्लिक करो. इट इज सॉरी. हाँ, डायमंड पे क्लिक करा आपने? हाँ यस मैम. क्लिक करो दोबारा, डबल क्लिक करो इस पे. दिस कुछ नहीं हो रहा. नहीं, क्या बोल रहा है वो? रिव्यू अपडेटेड फॉर्मेटिंग. नहीं, और किसी के ऐसा डायमंड आ रहा है कि जिसपे आप डायमंड पे कर्सर रखो और वो आपको कुछ इमेजेस दिखाए टाइप्स? अगर कभी ऐसा कुछ आता है तो उसका मतलब ये होता है कि आप उसके हिसाब से वो मतलब आपको इमेजेस सजेस्ट करता है. Understood what is the meaning, guys? ठीक है, कभी भी आए तो क्लिक करके जरूर देखना, वो आपको कुछ कुछ सजेशंस देगा. Understood? अब इसका आप क्या करोगे? ये तो हुआ डिजाइनर, अब आपको इसको ग्रामेटिकली फिक्स करना है. तो आप क्या करोगे? ये आइकॉन दिखाई दे रहा है आप लोगों को गाइज, ये वाला एडिटर जिसका नाम है, आप इस पे क्लिक करो और ये आपको पूरे डॉक्यूमेंट का क्वालिटी बताएगा. मैम, आपकी स्क्रीन नहीं दिख रही है. So I have to stop sharing, ma'am. अच्छा, ओके, जस्ट अ सेकंड. अभी दिख रहा है मेरा स्क्रीन? यस मैम. ओके, देखो, हमने इसको डिजाइन कर लिया लेकिन हमने इसको ग्रामेटिकली फिक्स नहीं किया, राइट? तो आप क्या करोगे? आपको ये साइन दिखाई दे रहा है ये वाला जिसका नाम है एडिटर, आप इस पे क्लिक करोगे तो ये आपको डॉक्यूमेंट की पूरी क्वालिटी की रिपोर्ट जनरेट करके देगा. वो बोल रहा है आपका जो स्कोर है दैट इज 81%, मतलब इसमें 19% इश्यूज हैं. क्या इश्यूज हैं? 7 स्पेलिंग गलत है, 6 ग्रामेटिकल एरर है, दिखाई दे रहा है ये? ठीक है, एक्रोनम्स ठीक है, क्लैरिटी ठीक है, कंसाइजनेस ठीक है, तो ये सारी चीजें ठीक है. डॉक्यूमेंट स्टेट्स पे क्लिक करोगे तो आपको ये भी बताएगा वर्ड काउंट कितना है, कैरेक्टर कितने हैं, 10 पैराग्राफ है, टाइम कितना लगेगा इसको पढ़ने में, अगर कोई नॉर्मल स्पीड से पढ़ता है 3 मिनट, बोलने में 5 मिनट, कितना मुश्किल है, 47 स्कोर है कि थोड़ा मुश्किल है, 81% स्कोर है, और 13 सजेशंस हैं. तो देखते हैं C13 सजेशंस, और ये आपको सारे के सारे यहाँ पे दिखाएगा सजेशंस. ठीक है, तो कैसे फिक्स करोगे सजेशंस को? ये देखो, एक्सेप्ट और इग्नोर स्पेलिंग सजेशंस टू इंक्रीज द स्कोर बाय 13%. तो जहां जहां पे ये रेड लाइन आ रही है, ये आपको ये देगा स्पेलिंग करेक्शंस के, ये आपको सारे ठीक करने हैं. देखो, जैसे जैसे मैं ठीक करती जाऊंगी ये अच्छा होता जाएगा. मैंने इसको राइट क्लिक किया, फिक्स किया, ठीक है, इसको राइट क्लिक किया, इसको फिक्स किया, तो धीरे धीरे देखो बढ़ रहा है. ठीक है, तो जब ये मेरा पूरा फिक्स हो जाएगा तो ये वाला पोर्शन है, आपको दिख रहा है इस लाइन के 3 टुकड़े हैं, 1, 2 एंड 3 दिखाई दे रहा है? Yes, ma'am. तो सेकंड टुकड़ा फिक्स हो जाएगा. थर्ड टुकड़े पे अगर क्लिक करते हो तो वो बोलता है कि ग्रामेटिकल सजेशंस हैं. अगर आप वो फिक्स करोगे तो आपका 6% हो जाएगा. तो आपको ये पूरा फॉलो करना है. तो जो आपका डॉक्यूमेंट है वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा? एडिट. और ये स्कोर आपका 100 पे पहुंच जाएगा. तो एडिटर इज यूज्ड टू एडिट योर डॉक्यूमेंट्स विद रिस्पेक्ट टू ग्रामेटिकल एरर्स एंड व्हाट सजेशंस.
Understood, guys, what is editor? And this is AI, totally AI, which is helping you to create a document. Got the point? Yes, ma'am. Yeah? Yes. Can you try this? Please try this, everyone. Yes, ma'am. Sab log try karo. I'm coming in 2 minutes. Okay? Take any story, any text from Google and try this. गाइस जब सबका हो जाए मुझे बताना. डन मैम. डन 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 मैम. हाउ वाज डन मैम? हेल्प मिलेगी आपको? यस मैम. राइट. और क्या है हमारे पास? आपने कभी ये डिक्टेट यूज किया है? डिक्टेट मान लो आपको डॉक्यूमेंट में कुछ टाइप करना है लेकिन आपका टाइप करने का बिल्कुल मन नहीं है, आपको लगता है कोई असिस्टेंट आ जाए मैं बोलूं और वो टाइप कर दे, तो आप ये डिक्टेट यूज करोगे. राइट. आपने इस माइक पे क्लिक किया, अलाउ करो और आप जो बोलोगे वो डॉक्यूमेंट में टाइप हो जाएगा. अंडरस्टूड? ये दिख रहा है, ये स्टार्ट डिक्टेशन एंड वॉट एवर यू विल स्पीक इट विल बी टाइप्ड इन योर डॉक्यूमेंट एंड व्हेन यू फील लाइक यू आर डन यू कैन क्लिक ऑन स्टॉप एंड इट हैज बीन टाइप्ड. राइट. अंडरस्टूड? और उसके बाद इस पे एडिटर लगा के इसको फिक्स कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अगर आप सही इंग्लिश बोल रहे थे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, अगर आप गड़बड़ कर रहे थे तो फिर ये आपको सजेशन देके ठीक करा देगा. समझ आया? यस मैम. यस मैम. अंडरस्टूड गाइस? यस मैम. यस मैम. ठीक है, यूज करके देखो डिक्टेट. कभी यूज किया पहले? नो मैम. यूज करके देखो अभी. जब हो जाए तो मुझे बताना. डन ना? एवरीवन डन? शुड बी प्रोसीड? यस मैम. आपने कभी देखा है आप वर्ड में टाइपिंग कर रहे हो और आपने लिख दिया आई लाइक डॉग्स, तो मैंने ना आई स्मॉल में लिखा था वो अपने आप कैपिटल हो गया. राइट. गॉट द पॉइंट? अब देखो मैं मंडे का एम छोटा लिखूंगी, आप मेरी स्क्रीन पे फोकस करो और जैसे ही मैं एंटर करूंगी वो एम बड़ा हो गया. राइट.
ओके कैसे होती हैं चीजें, अगर आप फाइल में जाते हो, ऑप्शंस में जाते हो, यहाँ पे आपको ये प्रूफिंग दिखेगा, प्रूफिंग राइट, यहाँ पे ये चीजें दिख रही हैं आपको, इग्नोर वर्ड्स इन अपर केस, इग्नोर वर्ड्स दैट कंटेन नंबर्स, इग्नोर इंटरनेट एंड फाइल एड्रेसेस, फ्लैग रिपीटेड वर्ड्स, ये सब चीजें ऑटोमेटिकली हो जाती हैं. कैसे? When correcting the spelling in Microsoft Office program, आपको ये ignore करना है. Basically, आप इसको instruction दे रहे हो, ठीक है? अगर आप auto correct option पे click करते हो, तो यहाँ पे एक और चीज खुलती है, capitalize first letter of sentences. क्योंकि ये ticked है, तो अगर मैं I small में भी लिख रही हूँ, वो automatic capital हो जाता है, right? Got it? ठीक है? अब मान लो गाइस, जिसके भी पीछे आवाज आ रही है, एक बार म्यूट पे चले जाओ प्लीज. अब मान लो कि मेरे को अपना नाम बहुत बार लिखना होता है, बहुत बार, या मैं पावर बी आई बहुत टाइप करती हूँ, तो मैं पावर बी आई को पी भी लिख देती हूँ जल्दी में, लेकिन मैं चाहती हूँ वो टाइप पावर बी आई हो, तो मैंने क्या किया, रिप्लेस टेक्स्ट एज यू टाइप. तो जब भी मैं पी बी टाइप करूं, वो अपने आप पावर बी आई हो जाए, मैंने इसको इंस्ट्रक्शन दी, राइट. अगर मैं कोई टेबल बना रही हूँ, उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो. अगर मेरे किसी सेंटेंस में फर्स्ट लेटर स्मॉल है, उसको कैपिटल कर दो. कैपिटलाइज नेम्स ऑफ द डेज, तो ये मैंने इसको इंस्ट्रक्शन दे दी और मैंने किया ओके. तो अब मैं लिख रही हूँ आई लाइक डॉग्स, तो वो आई अपने आप बड़ा हो गया. अगर मैं लिख रही हूँ मंडे, एम अपने आप बड़ा हो गया, ठीक है. अब मैंने यहाँ पे लिखा पी बी, आ गया पावर बी आई. यस मैम. ओके, ये सब एआई से होता है, इसको हम कहते हैं प्रूफिंग, प्रूफिंग करना. सो यू हैव टू गो टू फाइल, यू हैव टू गो टू ऑप्शंस, एंड यू हैव टू गो टू प्रूफिंग, एंड देन यू कैन सेट दिस. अंडरस्टूड मैम? फाइल के बाद गाइस, फाइल के बाद ऑप्शंस, ऑनलाइन वर्जन में नहीं मिलेगा आपको, ये डेस्कटॉप पे मिलेगा, बिकॉज ये सब ऑनलाइन में नहीं आता, राइट? ओके मैम, ट्राई करो इसे. तो एक डाउट है, तो मैम अगर हमें पीबी वापस लिखना हो तो वो पावर बी आई ही लिखेगा, बट हमें अगर वर्ड पीबी ही चाहिए तो हमें वापस उसे That you have to correct. वहाँ पे आप वो चीज फिल करना जो आपको लगता है कि आप बहुत ही ज्यादा यूज करते हो और बहुत ज्यादा आपके लिए टाइपिंग हो जाता है. तो अगर आपको पीबी लिखना है, तो अगर मैं इसको ठीक करके भी पीबी लिखूंगी, अब ये दोबारा इसको करेक्ट नहीं करेगा, बिकॉज इट अंडरस्टूड कि मुझे लिखना ही पीबी है. ओके हाँ, गॉट इट गाइज, वॉट इज प्रूफिंग, समझ आया? यस मैम. Yes, सबको समझ आया? ठीक है, अब हम बोलो. आप जो यूज कर रहे हो वर्जन 365, लेटेस्ट वर्जन 21, 23, जो देखो 365 जो होता है ना, दैट इज योर लाइव वर्जन. मतलब अगर आज दोपहर को कुछ माइक्रोसॉफ्ट करता है इसमें, वो आपको इमीडिएटली मिल जाएगा, दैट इज लाइव, राइट, रियल टाइम. जो आप 21, 22, 23 कह रहे हो ना, वो हर साल के वर्जन होते हैं. मतलब जो 21 में आया, फिर जो 22 में आया, जो 23 में आया. तो मान लो आपने 21 में खरीदा था, तो आपको उसमें जो 22 में चेंजेस होंगे वो नहीं मिलेंगे, बिकॉज यू बॉट इट इन 21, राइट? अंडरस्टूड? यस यस मैम. ये फर्क होता है. तो 365 जो नाम है, वो साल में 365 दिन होते हैं, उस पे इसका नाम रखा गया है ऑफिस 365, क्योंकि वो 365 के 65 दिन लाइव रहता है. यही रीजन है कि जो आज एआई में कुछ हो रहा है वो 365 में तुरंत आ जाता है. और जिन्होंने वो वाले माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्जन खरीदे हुए हैं 21, 22, 23 टाइप लाइसेंस, वो उनके पास फिर एक्सेस नहीं रहता, उनको नया लेना पड़ता है, अपग्रेड कराओ या नया लो, राइट? गॉट इट गाइस? सब ऑप्शंस अगर यूज करने हैं तो फिर 365 ही बेटर है ना, क्योंकि 365 बेस्ट है. आपको अगर आपको इंडिविजुअल लाइसेंस लेना है एज अ स्टूडेंट, तो 1800 रुपए साल का पड़ता है, 150 रुपए महीना. ओके, आप वो ले सकते हो जाके साइट से, ठीक है. और अगर आप 5-6 फ्रेंड्स हो, उनको मिलके लेना है, तो 5200 में 6 लाइसेंस भी मिलते हैं लमसम में. ओके
वो आप डिवाइड कर सकते हो, उसमें आपको वही 1000 रुपए के आसपास पड़ जाता है, बहुत सस्ता, एक तरह से आधा ही हो गया है ना। हाँ मैम, वो भी ले सकते हो, जैसे मैंने भी ऐसे ही लिया हुआ है, 6 लोगों ने मिलके 5000 वाला लिया हुआ है। ठीक है, तो ये ऑप्शंस रहते हैं। ओके, और अगर आपको कभी कभी जरूरत पड़ती है तो आप ऑनलाइन वाला यूज कर सकते हो, फ्री है वो। ओके मैम, गॉट इट। ठीक है, तो अभी जो हमने वर्ड में किया ये हमारे सारे इंटरनल एआई टूल्स थे वर्ड में। अब हम बात करेंगे एक्सटर्नल की। ठीक है, इसमें हम 4 कवर करेंगे। तो बेसिकली एक जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि आप जब ये वर्ड खोलते हो आपके में जो एडेंस करके ऑप्शन आता है तो ये आपको कहाँ लेके जाता है जब आप क्लिक करते हो, जैसे आपके फोन में गूगल प्ले स्टोर होता है ना, राइट, ये बिल्कुल वैसे ही है। तो ये एक तरह का आपका प्ले स्टोर है जिसमें आपके सारे एडेंस हैं और आप सिर्फ उसको ऐड करो जिसकी आपको जरूरत है। सिमिलरली जैसे हम वही ऐप इंस्टॉल करते हैं जिसकी हमें जरूरत होती है, तो आप यहाँ क्लिक करोगे मोर एडेंस पे और ये आपका स्टोर खुल गया और यहाँ पे आके आप सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डाला चैट जीपीटी। ठीक है, तो ये मुझे चैट जीपीटी से रिलेटेड जितनी भी एडेंस हैं वो दे रहा है, दिखाई दे रहा है आपको? ठीक है, तो जो भी आपको चाहिए आप उसको ऐड करोगे और वो यहाँ पे आपके ऊपर आपको रिबन में दिखने लगेगा। अंडरस्टूड? तो फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया गोस्ट राइटर ये और मैंने इसको किया एड। ठीक है, अब क्या होगा, मान लो कोई लंबी सी मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट पेस्ट की हुई है और ये मैंने गोस्ट राइटर खोला, तो इसका भी देखो ये जो जितने भी एड इन है ये इसका फ्री ट्रायल मुझे यूज करने के लिए कह रहा है। ठीक है, यहाँ पे आपको एक YouTube का वीडियो मिलेगा हर एड इन के साथ जो आपको एक एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाएगा कि ये कैसे यूजफुल है। ठीक है, तो जब आप इसका फ्री ट्रायल यूज करते हो ये देखो ये कैसे काम करता है उसको समझो। देखो फॉर एग्जाम्पल आपके बॉस ने आपको एक मेल लिखा है बहुत ही गंदा, क्या लिखा है, कितनी बार समझाया, मतलब कुछ भी आपको मेल लिखा है, सॉरी आप ना बॉस हो और आपके एक टीम मेंबर की आदत है कि वो बहुत ही लंबी लंबी और गंदी ईमेल्स लिखता है। ठीक है, तो आपको उसको डांटना है, आपको उसको क्या मिल क्या डांटना है कि कितनी बार समझाया है तुमको, बार बार लंबा लंबा और गंदा मेल लिखते हो, अपनी लैंग्वेज सुधारो। तो आपने क्या किया, आप जब ये मेल लिख रहे थे आप गुस्से में थे तो आप ऐसी लैंग्वेज लिखोगे ना जैसे मैंने अभी बोली है। ठीक है, ऐसे ही होता है, ये रिएक्शन निकलता है ना जब कोई सुनता नहीं है तो। यस मैम, यस मैम, यस और नो। तो फॉर एग्जांपल बॉस ने लिखा आफ्टर सो मेनी रिमाइंडर्स यू हैव अगेन रिटर्न अ बैड एंड लेंथी ईमेल, व्हेन विल यू इम्प्रूव एंड लिसन टू मी। अब ये तो थोड़ा रूड है, क्या आप ये मेल भेज सकते हो? नो मैम। क्या आप अपने टीम मेंबर को ये मेल भेज सकते हो? ठीक है, आप बॉस हो लेकिन आप कंपनी के मालिक नहीं हो, आपके ऊपर भी कोई है, अगर वो कंप्लेन कर दे तो, राइट, यस और नो? तो आपने तो गुस्से में लिख दिया और आपको कहना भी यही है उसको, लेकिन आपको ना आराम से कहना है, पोलाइटली कहना है, लेकिन बात यही कहनी है कि यार तुम्हें इतनी बार समझा लिया मतलब समझ नहीं आता। तो आप क्या करोगे, आपने अपनी बात यहाँ लिखी, अब आप क्या करोगे, आप यहाँ पे सेलेक्ट करो इन रिस्पॉन्स बॉक्स, ठीक है, और फिर बताओ कि आपको कैसा स्टाइल का ईमेल लिखना है, मतलब अकेडमिक लिखना है, एनालिटिकल लिखना है, आर्ग्यूमेंट करना है उससे, कन्विंसिंग लिखना है, क्रिटिकल लिखना है, कैसा कैसा इमोशनल कैसा स्टाइल का ईमेल आपको लिखना है। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मैंने सेलेक्ट किया बिजनेस, मुझे बिजनेस स्टाइल का ईमेल लिखना है, टोन कैसी चाहिए आपको, थोड़ी ऑथोरिटेटिव चाहिए, कोल्ड, या आप उसको फ्रेंडली तरीके से थोड़ा समझाना चाहते हो, तो मैंने ले लिया फ्रेंडली ताकि उसे बुरा ना लगे। ठीक है, लेंथ कैसी चाहिए ईमेल की, मीडियम सी चाहिए, ना कोई छोटा ना बड़ा, मतलब उसको थोड़ा प्यार से समझाना है। और मैंने ये यहाँ पे उठाया, इसको लिखा और मैंने बोला कि अब मुझे ये मेल आप टाइप करके दे दो, ये मैंने इस पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया रिस्पॉन्स इनटू द रिस्पॉन्स बॉक्स, मतलब इसको टाइप करके यहाँ पे दे दो। अब देखो इसने मेरे लिए ऑटोमेटिक ना
इन वर्ड्स को सजा धजा के लिखा है. क्या लिखा है? डियर नेम, आई अप्रिशिएट योर कंटिन्यूड फीडबैक एंड रिमाइंडर्स रिगार्डिंग माई ई मेल राइटिंग. आई अपोलोजाइज फॉर वंस अगेन प्रोड्यूसिंग अ लेंदी एंड इनफिकेटिव मैसेज. योर कंसर्न्स आर वैलिड एंड आई अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ इम्प्रूविंग माई कॉम्युनिकेशन स्किल्स. क्या किया है इसने? वो जो सबॉर्डिनेट है ये उसका रिप्लाई टाइप करके दिया उसने आपको. मतलब मैं बॉस थी, ठीक है, मैंने आपको झाड़ा कि मतलब इतने सारे रिमाइंडर भेज दिए, तुमने फिर लेंदी मेल किया, तो अब तुम क्या रिस्पॉन्स करोगे मेरे को? तो ये उसने आपको मेल कंपोज करके दिया है. आपको लग रहा है ये अच्छा नहीं है? प्लीज नो दैट आई एम कमिटेड टू मेकिंग अ पॉजिटिव चेंज एंड लिसनिंग टू योर सजेशंस. आई एक्नॉलेज दैट माई प्रीवियस ई मेल डिड नॉट मीट योर एक्सपेक्टेशंस एंड आई अपोलोजाइज फॉर द इनकन्वीनियंस इट मे हैव कॉस्ट. आई अंडरस्टैंड. देखो जैसे वो कस्टमर केयर वाले बात नहीं करते हैं मक्खन लगा के, हम उनको कितनी गाली दे ले, माफ कीजिएगा मैम आपकी क्वेरी सॉल्व की जाएगी, यही एक सेंटेंस बोलते रहते हैं ना वो. यस मैम. राइट. देखो तो बेसिकली ये बहुत अच्छा टूल है इफ यू वॉन्ट टू टाइप अ कूल रिप्लाई, मतलब प्रोफेशनल. अगर मैंने यहाँ पे मीडियम सेलेक्ट ना करके शॉर्ट किया होता तो क्या होगा? इसको डिलीट करते हैं. राइट. और वापस से करो तो वो छोटा सा आंसर सजेस्ट करके देगा आपको, इतना लंबा नहीं करेगा, छोटा कर दिया उसने. तो आप इस तरीके से ना अपने ईमेल का रिस्पॉन्स यहाँ पे वो कर सकते हो. मतलब जब आप कई बार आपको समझ नहीं आता क्या लिखूं, यू नो, देखो अंडरस्टूड व्हाट इज गोस्ट राइटर, है ना? Yes, ma'am. आप लेंथ सेलेक्ट कर सकते हो, आप टोन बता सकते हो. राइट. आप स्टाइल, मतलब कैसा मेल लिखना है आपको, आप यहाँ लिखो एंड इट इज गोइंग टू पुट इट फॉर यू. गॉट इट? कई बार क्या होता है कुछ चीज आपको समझ नहीं आती. मान लो आपको ये बात समझ में नहीं आई मेरा बॉस क्या कह रहा है, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे. देखो यहाँ क्या क्या ऑप्शंस हैं आपके पास में, क्लैरिफाई, एक्सप्लेन, पैराफ्रेज, रिप्लाई, रीराइट, रिव्यू, सेंटीमेंट, शॉर्टन, समराइज. कितना कुछ कर सकते हो. अगर आप समराइज सेलेक्ट कर रहे हो और आप बोल रहे हो कि इसको समराइज कर दो, ये मतलब आपको समझ नहीं आया आपका बॉस क्या कह रहा था. राइट. अब आपने ये किया. इसको डिलीट कर देते हैं पहले. तो वो समराइज करके दे रहा है आपको, तो कुछ भी कर सकते हो आप. तो ये बहुत अच्छा है. समझ आया आपको? यस मैम. करके देखो यूज इसको, गोस्ट राइटर को. अगर आप इसके बारे में पढ़ोगे यहाँ पे, गोस्ट राइटर, सॉरी, एड इन गोस्ट लाइट, ये ना आउटलुक में भी है. मतलब जहां पे आप मेल करते हो आउटलुक में भी आप इसको ऐड कर सकते हो. ठीक है. देखो, नाउ यू कैन एफर्टलेसली कंपोज ईमेल्स, राइट रिपोर्ट्स, ड्राफ्ट इम्पोर्टेंट. पढ़ लो उसके बारे में क्या क्या करता है ये. देखो, now you can effortlessly compose emails, write reports, draft important documents, all with the help of ghostwriter's intelligent features. got it? isko alag alag tarike se use karke dekho. jaise maine aapko likha mail, how is your health, what about your family. theek hai, ye likha maine, isko copy kiya. क्या ये यहाँ पे काम करता है सेलेक्ट करके, या हमें यहाँ पेस्ट करना पड़ेगा? तो हमें यहाँ पे इसको पेस्ट करना पड़ेगा. और मैंने इसको लिखा है यहाँ पे रीराइट. नीचे वाला मैं करती हूँ डिलीट.
देखो, आई होप दिस मैसेज फाइंड्स यू इन गुड हेल्थ. आई वॉन्टेड टू इंक्वायर अबाउट द वेलबींग ऑफ बोथ योर सेल्फ एंड योर फैमिली. प्लीज प्रोवाइड मी विद एन अपडेट ऑन योर हेल्थ स्टेटस एंड एनी पर्टिनेंट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग योर फैमिली मेम्बर्स. थैंक यू. तो उसने उसको रीराइट कर दिया, राइट? करेक्ट. मैं इसको हटाती हूँ. अब हम दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं. तो मुझे रीराइट नहीं करना बेसिकली. फॉर एग्जाम्पल क्लेरिफाई. How is your health and are you and your family doing well? उसने clarify कर लिया, correct? अब मैंने किया इसको for example summarize. The text asks about the health of your recipient and their family. Responding in a friendly and concise manner, the sender can provide a brief update on their health and inquire about the well-being of the recipient's family. Got it? कैसे कैसे काम कर रहे हैं features? और अगर मुझे इसका जवाब टाइप करवाना हो तो कि किसी ने मुझसे पूछा है मैं उसको क्या आंसर करूं, तो आप क्या करोगे यहाँ पे? आप बोलोगे response into the response box. और आप क्या करोगे? Thank you for your concern. I hope this email finds you well. In terms of my health, I'm pleased to inform you that I'm doing good, both physically and mentally. As for my family, they are also doing well. We have been taking necessary precautions to stay healthy and safe amidst the current situation. Thanks for asking them. I trust that you and your loved ones are also in good health. मैंने ऐसे मेल्स ना यूएस के लोगों के पढ़े हैं, वो इस तरीके से ही बात करते हैं. तो जब मैंने एआई का गोस्ट राइटर देखा ना, मुझे समझ में आया कि वो ना ये सब यूज करते होंगे, अदरवाइज इतना कोई सोच के कैसे टाइप कर सकता है, राइट? यस और नो? यस मैम. या सो लास्ट में पूछ भी रहा है, इफ देयर इज एनीथिंग एल्स आई कैन असिस्ट यू विद प्लीज लेट मी नो. इंडिया में तो कल्चर ही नहीं है, राइट? तो ये बहुत अच्छा टूल है. आपको नहीं लगता हेल्पफुल है? यस मैम. जब आप कहीं जाओगे, जॉब ज्वाइन करोगे, इनिशियली आपको बहुत केयरफुल रहना होगा मेल राइटिंग में, राइट? तो वहां काम आएगा. और नॉट ओनली मेल राइटिंग, आप गोस्ट राइटर को डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए भी काम कर सकते, यूज कर सकते, नहीं? कि कोई चीज आपको समराइज करनी है, आपको समझ नहीं आ रही है, कुछ भी. आगे बढ़े, किया प्रैक्टिस इसको? यस मैम. ठीक है. yes, और क्या क्या है? अगर आप ये चैट जीपीटी खोलते हो वर्ड में, ये वाला दूसरा एड इन देखते हो, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको पता है चैट जीपीटी के कितने मॉडल्स हैं? एक हमारे पास चैट जीपीटी 3.5 टर्बो है, चैट जीपीटी 3.5 टर्बो 16K है, 4 है, 4 टर्बो है. और ये क्यों टेक डा रहा है? क्योंकि ये फ्री है. बाकियों को अगर आपको यहाँ यूज करना है तो आपको एपीआई की चाहिए, बिकॉज वो पेड है, राइट? तो हम ये फर्स्ट वाला बाय डिफॉल्ट यूज करेंगे. तो आपको क्या करना है? हेयर आर फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ वॉट यू कैन डू. क्या क्या कर सकते हो आप चैट जीपीटी यूज करके वर्ड में? क्वेश्चन पूछ सकते हो, ग्रामर और स्पेलिंग फिक्स कर सकते हो, ट्रांसलेट कर सकते हो, स्टाइल चेंज कर सकते हो, समराइज कर सकते हो, शॉर्टन कर सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, राइट? ठीक है. अब ये क्या कह रहा है? मैंने ये सेलेक्ट किया ये, और मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आंसर द सॉरी टाइप द गिव मी द रिप्लाई. माई हेल्थ इज गुड, थैंक यू फॉर आस्किंग. एज फॉर माई फैमिली, दे आर ऑल्सो डूइंग वेल. इसने रिप्लाई जनरेट कर दिया, राइट? ठीक है. आप एक रिपोर्ट बना रहे हो, आपके प्रोफेसर ने कॉलेज में या किसी भी चीज में आपको जरूरत है, वॉट इज द लेटेस्ट वर्जन ऑफ चैट जीपीटी. आप यहाँ क्वेश्चन टाइप करो, What is the latest version of ChatGPT? आपको क्विकली आंसर करना है, रिपोर्ट बनानी है. आपने इसको सेलेक्ट किया, या आप ये क्वेश्चन यहाँ पे भी डाल सकते हो, और आपने इसको किया सेंड. टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज, सेप्टेम्बर 2021, द लेटेस्ट वर्जन ऑफ चैट जीपीटी इज चैट जीपीटी 3.5. हाउ एवर प्लीज नोट दैट देर may have been newer version released after that date. तो ये आपको आंसर करता है. तो आप रिपोर्ट बना रहे हो, आपका कोई क्वेश्चन है, मतलब सिर्फ मेल तक ही मत सोचना. कहीं आपको लगे मैडम ने मेल के एग्जाम्पल करवाए हैं, तो आपको लगे कि अच्छा चैट जीपीटी हम मेल टाइप करने के लिए यूज करेंगे या गोस्ट राइटर मेल के लिए. आप इनको कैसे भी यूज कर सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट्स. गॉट इट गाइस?
तो आपको ना चैट जीपीटी पे जाने की जरूरत नहीं है, आप चैट जीपीटी को वर्ड के अंदर ही यूज कर सकते हो. उसमें क्या है, आपको क्वेश्चन टाइप नहीं करना पड़ेगा, आपने सेलेक्ट किया, अपनी क्वेरी यहाँ डाली एंड यूज कर लिया. अंडरस्टूड द डिफरेंस बाहर जाके यूज करने में और अंदर यूज करने में? यस मैम. समझ आया? यस मैम. यस मैम. राइट, करके देखो इसको यूज. एवरीवन यूज इट, टेक 5-10 मिनट्स एंड डू दिस. Yes, कुछ अलग अलग चीजें करके देखो, जो आप अभी करंटली रिपोर्ट बना रहे हो या पीपीटी बना रहे हो या कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो उसको करके देखो. Everyone doing this? Yes, ma'am. Done, ma'am. Should we proceed or you need time? Kisi ko time chahiye to batao. Done, ma'am. Bade aage? Yes, ma'am. Okay. Ab add-ins pe jao aur sapling use karke dekho. कोई भी कर सकते हो, मैं आपको कुछ कुछ कराती हूँ फिर मैं आपको टाइम दूंगी. जैसे मैंने डाला सैपलिंग, क्या है ये? ग्रामर चेक एंड राइटिंग असिस्टेंट. बहुत सारे हैं, मतलब अगर गोस्ट राइटर नहीं यूज करना, ये है. क्या यूज है इसका? ऐड किया मैंने इसको, ठीक है. अब मैंने इसको सेलेक्ट किया सेंटेंस को, तो बेसिकली आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा और मैंने किया चेक सिलेक्शन. तो बोल रहा है फिनिश्ड चेकिंग सिलेक्शन, बिल्कुल 100% करेक्ट, ठीक है. अब मान लो मैंने यहाँ पे इज मिस किया, मैंने लिखा हाउ योर हेल्थ और फिर फैमिली वर्ड भी मिस कर दिया, तो दोनों सेंटेंस का कोई मतलब नहीं है. अब मैंने इसको सेलेक्ट किया, मैंने किया चेक सिलेक्शन, तो ये मुझे यहाँ पे ठीक करके दे रहा है. इसको दिख रहा है आपको, दोनों करेक्ट कर दिए ना इसने. हाउ इज योर हेल्थ एंड दिख रहा है, एंड इसने यहाँ पे ना व्हाट अबाउट योर फैमिली ना समझ के ये मुझे दे रहा है व्हाट अबाउट यू. दिख रहा है आपको ये? तो मैंने इसको करेक्ट किया, इसको करेक्ट किया, ठीक हो गया. तो जिनको टाइपिंग में बहुत ग्रामेटिकल एरर या वर्ड्स गायब करने की आदत है वो सैपलिंग यूज कर सकते हैं. अंडरस्टूड? समझ आया किस लिए यूज होता है? यस मैम. करके देखो इसको, ट्राई दिस एवरीवन. एमएस वर्ड तो आता होगा ना आपको, मतलब विदाउट एआई? यस मैम. यस
everyone doing this? Yes, ma'am. Okay. Let me know once done. Then, ma'am. Everyone. Then, ma'am. Should we proceed? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Now, for example, I want to take the feedback of this training session and I'm giving you a QR code. Ki isko scan karo aur ek Google form khulega aur aap mein feedback de dena. Aapne dekha hai kabhi aisa hote hue? Yes, ma'am. राइट कैसे जनरेट करते हैं वो क्यू आर कोड, तो उसके लिए भी यहाँ पे एड इन है. तो यहाँ पे अगर आप एड इन में जाके क्यू आर डालते हो तो आपको ये क्यू आर जनरेटर, इजी क्यू आर कोड, बार कोड जनरेटर, क्यू आर फॉर ऑफिस बहुत सारे मिलेंगे. कोई भी यूज कर सकते हो आप. तो मैंने लिया क्यू आर फॉर ऑफिस फॉर एग्जाम्पल, ये खुल गया. तो जो भी आपको लिंक खोलना है स्कैनिंग के बाद वो यहाँ पे आप लिंक डालोगे, राइट. और वो HTTPS है या S है वो भी सेलेक्ट कर सकते हो आप यहाँ से. और ये डिजाइन कर सकते हो कि उसका कलर कैसा हो, बैकग्राउंड कैसा हो, साइज क्या रखना है, और फिर उसको करोगे इंसर्ट. फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डाला google.com, ठीक है. बैकग्राउंड कलर जो भी जैसे करना है कर लो, इंसर्ट ये आ गया. इसको स्कैन करोगे आपके फोन में google.com खुल जाएगा. अंडरस्टूड? यस मैम. Got it? Yes, ma'am. तो अभी आपको ये करने के बाद हाफ एन आर है हमारे पास, क्या करोगे आप यहाँ पे जाओ, एडिंस में जाओ और अपने, जैसे आप अभी स्टूडेंट्स हो राइट, आप काम नहीं कर रहे हो कहीं पे, आपको जो जो इनको एक बार गो थ्रू करो, अपने सर्च करो. देखो यहाँ कैटेगरीज भी बनी हुई है. कम्युनिकेशन पे क्लिक करोगे तो उससे रिलेटेड आएंगे, राइट. एजुकेशन पे क्लिक करोगे तो उससे रिलेटेड एडिंस आएंगे. आप अपने हिसाब के टॉप 5 निकालो, देखो क्या यूजफुल है आपके लिए, कैसे ये सेशन आपको हेल्प करेगा एज अ स्टूडेंट अभी. और फिर अभी तो आप फर्स्ट ईयर में हो, राइट. यस मैम. तो अभी टाइम है आपको कॉर्पोरेट ज्वाइन करने में, करेक्ट. तो अभी आप ये देखो, जैसे आप सेकेंड ईयर में जाओगे, यू विल गेट मोर प्रोजेक्ट्स, अ लॉट ऑफ थिंग्स. क्या क्या आप यहाँ से यूज कर सकते हो निकालो, अपने हिसाब के 5 निकालो, सर्च करो, यूज करके देखो. डू इट गाइज एवरीवन. आपको ये ऐड करने आ रहे हैं कि नहीं, यूज करना आ रहा है कि नहीं, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके एवरीवन. एवरीवन डू दिस. ओके मैम.
सब लोग इसे करते जाओ और चैट में पोस्ट करते जाओ कौन क्या क्या कर रहा है, क्या यूजफुल है, ताकि आप एक दूसरे के साथ शेयर करोगे तो आपको हेल्प होगा. राइट right? गाइस कर रहे हो? अच्छा लग रहा है मुझे.
Yes. PDF filler, smart site, data finder. और जब ये आप लोग कर लो ना, मतलब 8-15 तक करो, उसके बाद आपस में डिस्कस भी करना कि किसको कैसे क्या यूजफुल लगा. ठीक है? ओके एवरीवन. यस मैम. ओके मैम.
गाइज व्हाट इज द स्टेटस, एक बार डिस्कस करो कैसे यूजफुल है, सब अपना अपना बताओ एक दूसरे को, मुझे तो पता ही है. Guys, everyone done? PDF, a filler for writing PDF and converting direct into Word, make changes for same document. Okay, so how was the session? Was it beneficial? Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yeah, did you learn new things? Yes, ma'am. Okay, so on Monday we have AI in Excel. Are you aware? Yes, ma'am. Okay, so we'll meet on Monday. You can practice this and PowerPoint both during the weekend on Sunday. Okay? Yes, ma'am. All good? Yes, ma'am. Okay, then. Bye-bye. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.